मेरे जैसा व्यक्ति जो एक यूनिवर्सिटी का फाउंडर है, एक ऐसा मेडिकल कॉलेज बनाया है, आप देखेंगे तो राष्ट्रपति भवन शायद अच्छा न लगे। यूपी सरकार का अगला बुलडोजर यूपी के रामपुर में मौजूद आजम खान की बनाई मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी पे चलेगा। यूपी सरकार ने 15 दिन का अल्टीमेटम दिया है। यूपी सरकार ने कहा है कि इस यूनिवर्सिटी में बनी बिल्डिंगों का नक्शा पास नहीं है। मतलब सिर्फ एक रीजन की वजह से जौहर यूनिवर्सिटी में बनी 40 में से 48 बिल्डिंग को डिमोलिश कर दिया जाएगा। इस सरकार पर कॉलेज और यूनिवर्सिटी बनवाया तो जाता नहीं है। जिस इंसान ने अपना खून पसीना लगा के इस यूनिवर्सिटी को बनवाया है, उसको आप 15 दिन में तोड़ने की बात कर रहे हो।